Hello, bachcho. Let's look at the question. It is known that the exposure to carbon monoxide is harmful to animals because option है कि it reduces the carbon dioxide transport. Option B, it reduces oxygen transport. Option C, it increases the carbon dioxide transport. And option D, it increases the oxygen transport. तो जो यहाँ पर हम लोग की उत्तर चूज करेंगे that will be the hemoglobin question. So the key concept is hemoglobin affinity. as की जो hemoglobin है वो क्या है? इट इज अ प्रोटीन मॉलिक्यूल जो कहाँ प्रेजेंट है? इन दी आरबीसी. इसका काम क्या है? इट हेल्प्स इन दी ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन फ्रॉम lungs to all the body, all over the body. तो ये हीमोग्लोबिन ये ट्रांसपोर्ट कैसे परफॉर्म कर रहा है? तो जो हीमोग्लोबिन में आयरन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स हैं, आयरन कंटेनिंग हीम ग्रुप्स जो हैं वो क्या करेंगे? दे विल बाइंड टू द ऑक्सीजन और ये बाद में क्या करेगा? ट्रांसपोर्ट करेगा फ्रॉम लंग्स टू ऑल ऑफ द बॉडी. अब अगर हम बाइंडिंग एफिनिटी की बात करें तो इन केस ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड जो बाइंडिंग एफिनिटी है इट इज वेरी हाई फॉर द हीमोग्लोबिन. जनरल केसेस में एयर में जब ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है तो ये बाइंड कर जाएगा विद द हीमोग्लोबिन एंड इट विल फॉर्म द हीमोग्लोबिन. इट इज द नॉर्मल केस. लेकिन व्हेन देयर इज प्रेजेंस ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड तो हमने कार्बन मोनोऑक्साइड इनहेल करा और कार्बन मोनोऑक्साइड ने हीमोग्लोबिन के साथ अटैच करा एंड इट विल फॉर्म द कंपाउंड कॉल्ड कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन. अब ये जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन है इट इज स्टेबल और काफी टाइम तक ये ब्लड स्ट्रीम के अंदर रहेगा. जब कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन से बाइंड कर गया, इसने बनाया कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, तो जो ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन है इट विल डिस्प्लेस द ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स जो कि जनरली बाइंड करेंगे टू द हीमोग्लोबिन आगे ट्रांसपोर्ट होने के लिए. अब ऑक्सीजन मॉलिक्यूल डिस्प्लेस हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड लग गया. दिस डिस्प्लेसमेंट विल रिजल्ट इनटू फ्यूअर हीमोग्लोबिन कैरिंग ऑक्सीजन. तो अगर फ्यू हीमोग्लोबिन है जिनके पास ऑक्सीजन है तो इसके आगे कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? टिश्यूज को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, प्रॉपर ऑक्सीजन will be not available to the tissues, तो वो फंक्शन नहीं कर पाएंगे प्रॉपरली. इसको हम बोलते हैं टिश्यू हाइपोक्सिया. फॉर द टिश्यू हाइपोक्सिया. हम यहाँ पे ऑप्शंस देखें तो जब कार्बन मोनोऑक्साइड बाइंड कर जाता है विद हीमोग्लोबिन इट विल फॉर्म कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन और इसकी एफिनिटी एज कम्पेयर टू ऑक्सीजन ज्यादा होगी तो जो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट है वो रिड्यूस हो जाएगा. So it will be the correct answer. Therefore, option B is the correct option.